हाँ, सबसे पहले गाइस आज के वीडियो में हम ट्यूनिंग फॉक टेस्ट और हियरिंग टेस्ट पढ़ेंगे। तो ट्यूनिंग फॉक टेस्ट में होता क्या है? ट्यूनिंग फॉक अपन को पता है ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसके दो लिम्स होते हैं, जो पीछे से इसका एक हैंडल होता है। ये ट्यूनिंग फॉक टाइप का स्ट्रक्चर होता है। इसको अपन यू शेप्ड स्ट्रक्चर होता है। इसको अपन ऐसे इसकी दोनों लिम्स को ऐसे मतलब हाथ पैरों पे अपन मारते हैं और फिर उसके बाद अपन उसकी वाइब्रेशन सुनते हैं। तो गाइस ट्यूनिंग फॉक टेस्ट होता है ना, टू डिटेक्ट टाइप ऑफ हियरिंग लॉस अपन करते हैं। इसके अंदर अपन जो फ्रीक्वेंसीज जो होती है जो यूज़ करते हैं वो 256, 512, 1024 हर्ट्ज़ की अपन क्लिनिकल प्रैक्टिस में ये फ्रीक्वेंसीज को अपन यूज़ करते हैं। अब इसके अंदर दो तीन टेस्ट अपन को मेनली पढ़ना है। जो रीन्स टेस्ट है वो अपने सिलेबस में बहुत इंपॉर्टेंट है। रीन्स टेस्ट क्या होता है? तो गाइस देखिए रीन्स टेस्ट में क्या होता है कि ये जो बंदा है आप देख पा रहे हैं, इस बंदे के ये कान है, इस बंदे के कान है। अपन ने क्या किया, पहले ट्यूनिंग फॉर्क को अपने हाथ पैर या कहीं पर भी यहाँ पे ट्यूनिंग फॉर्क को ऐसे इसको यहाँ पे एक फ्रीक्वेंसी पे रेजोनेट किया। जैसे कि अपन ने 256 या 512 या 1024 हर्ट्ज़ वाली कोई भी क्लिनिकल प्रैक्टिस में उस फ्रीक्वेंसी पे रेजोनेट किया। फिर उसके बाद अपन कान के पीछे अपन को पता है मैस्टोइड बर्न होती है। कान के पीछे क्या होती है? मैस्टोइड बर्न होती है। तो कान के पीछे मैस्टोइड बर्न पे अपन क्या करेंगे, उसको फॉर्क को वाइब्रेट करके अपन बोन कंडक्शन चेक करते हैं। ठीक है। अब यहाँ पे अपन ने इसको पहले हाथ पैरों पे अपन ने वाइब्रेट किया, फिर अपन कान के पीछे के लेके गए और फिर जब तक अपन साउंड सुनाई दे रहा है, जब तक साउंड सुनाई दे रहा है तब तक सुनेंगे। और जैसे ही साउंड बंद हुआ तो अपन इसको ईयर कैनाल के पास लेके आएंगे। जैसे ही साउंड बंद हो ईयर कैनाल के पास ले आओ। तो ये पीछे से अपन क्या चेक कर रहे हैं? बोन कंडक्शन चेक कर रहे हैं। आगे से अपन क्या चेक कर रहे हैं? एसी यानी एयर कंडक्शन चेक कर रहे हैं। एयर कंडक्शन क्या होता है? एयर कंडक्शन अपन को पता है ना कि देखो ये एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल होती है, ये अपना टिम्पैनिक मेम्ब्रेन होता है, ये मिडल ईयर के अंदर मैलियस इंस्कस स्टेपिस होता है। तो ये वाला जो रूट से होता है वो क्या होता है? एयर कंडक्शन होता है ना, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल से। और बोन कंडक्शन क्या होता है? ये जो मैस्टोइड बोन है, ये मैस्टोइड बोन है, ये डायरेक्ट ही कॉक्लिया तक, ये पीछे मैस्टोइड बोन पीछे होती है कान के पीछे, डायरेक्ट ही मतलब क्या बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं? क्रेनियम जो होती है अपना स्कल जो होता है, स्कल बोन के थ्रू डायरेक्ट ही अपने कॉक्लिया तक साउंड कंडक्शन पहुंचा है। तो ये बोन कंडक्शन है और ये वाला एयर कंडक्शन है। ठीक है। जो डायरेक्ट बोन टू बोन हो रहा है यानी मैस्टोइड बोन टू स्कल बोन टू कॉक्लिया हो रहा है वो बोन कंडक्शन, और जो ये रूट के थ्रू हो रहा है वो एयर कंडक्शन। तो जो मैस्टोइड बोन पे वाइब्रेट करने पर अपन बोन कंडक्शन चेक करेंगे और एयर कैनाल के पास लेके आने के बाद अपन एयर कंडक्शन चेक करेंगे। तो नॉर्मली क्या होता है, यूजुअली क्या होता है, एसी जो होता है वो ग्रेटर होता है बीसी से। एसी जो होता है वो ग्रेटर होता है बीसी से। इसका मतलब क्या है कि अपन कान के पीछे वाइब्रेट कराते हैं, तो जैसे ही बंद हो जाता है उसके बाद अपन ईयर कैनाल के पास लेके आएंगे, आगे लेके आएंगे, तो अपन को सुनाई देता है। इसका मतलब एसी ग्रेटर है बीसी से, रीन्स पॉजिटिव। तो ये नॉर्मल जिसके कान सही है उसके अंदर ये होगा। ठीक है। पर अगर CHL हो यानी कंडक्टिव हियरिंग लॉस है, कंडक्टिव हियरिंग लॉस है यानी कंडक्टिव हियरिंग लॉस है। कंडक्टिव हियरिंग लॉस का मतलब क्या होता है कि एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल से लेके यहाँ तक कहाँ तक, ये जो मिडल ईयर को पूरा इंटरनल ईयर से पहले तक का, अगर यहाँ पे कहीं पे भी इसके अंदर इस रूट के अंदर कंडक्शन में दिक्कत आ रही है, कुछ डिफॉर्मिटी है, तो वो कंडक्टिव हियरिंग लॉस है। तो उसके अंदर क्या होता है? BC ग्रेटर देन EC होता है। और SNHL मतलब सेंसरी न्यूरल कंडक्टिव लॉस। तो इसके अंदर क्या होता है? सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस। तो इसके अंदर क्या होता है, जो अपन को पता है, देखिए ये कॉक्लिया होती है, कॉक्लिया से क्या होता है, 8 क्रैनियल नर्व जो होती है ऑडिटरी नर्व वो ब्रेन तक लेके जाती है। तो ये जो होता है ये सेंसरी न्यूरल हियरिंग होता है। तो इसके अंदर क्या होता है, तो जो अपना कॉक्लिया होता है वो एयर कंडक्शन में भी इन्वॉल्व है और वो ब्रेन कंडक्शन में भी इन्वॉल्व है, वो बोन कंडक्शन में भी इन्वॉल्व है। हाँ, कॉक्लिया तो गाइस इसके अंदर क्या होता है कि SNHL में क्या होता है कि AC भी कम हो रहा है और BC भी कम हो रहा है, पर यहाँ पे AC ग्रेटर देन BC ही होगा। समझ आया? गाइस देखिए वापस देखिए, मैंने अभी आपको बताया कि क्या होता है। मैस्टोइड बोन से लेके स्कल के थ्रू कॉक्लिया तक का कंडक्शन कौन सा है? बोन कंडक्शन है। जो बोन से बोन कंडक्शन, और जो एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल, फिर वो मिडल ईयर के ईयर ऑसिकल्स और यहाँ तक, फिर ये कॉक्लिया वाला, ये वाला कंडक्शन क्या है? एयर कंडक्शन।
इसमें भी कॉक्लिया इन्वॉल्व हो रहा है, इसमें भी कॉक्लिया इन्वॉल्व हो रहा है। ठीक है गाइस, इस वाले कंडक्शन को अपन क्या बोलते हैं? एयर कंडक्शन, AC। इस वाले कंडक्शन को अपन क्या बोलते हैं? BC। अगर इस वाले पोर्शन में, इस रीजन के अंदर, अगर इस रीजन के अंदर डिफॉर्मिटी है, इस रीजन के अंदर डिफॉर्मिटी है, मतलब कि यहाँ से एक्सटर्नल ऑडिटरी से इंटरनल ईयर के पहले तक, मतलब मिडल ईयर तक डिफॉर्मिटी है, तो फिर क्या होगा? AC लेस हो जाएगा, यानी BC इज़ ग्रेटर देन AC, जो कि CHL मोड है, जो कि BC इज़ ग्रेटर देन AC। और अगर इस वाले में है, इस वाले में है, तो AC भी कम होगा और BC भी कम होगा, है ना। पर यहाँ पे AC ज़्यादा कम होगा, मतलब AC भी कम है, BC भी कम है, तो यहाँ पे AC ग्रेटर देन BC ही रहेगा। बट इस मतलब रीन्स टेस्ट से अपन को ये तो पता लग रहा है कि अगर BC ज़्यादा हो गया CHL है, बट नॉर्मल में AC इज़ ग्रेटर देन BC और ना SNHL में भी AC इज़ ग्रेटर देन BC। तो अपन रीन्स टेस्ट से ये नहीं पता लगा पा रहे कि SNHL है, अपन ये पता लगा पाएंगे कि CHL है। इतना होगा। अभी गाइज अपन पढ़ते हैं वेबर्स टेस्ट। वेबर्स टेस्ट के अंदर क्या होता है? वेबर्स टेस्ट के अंदर क्या होता है गाइज, ये जो बंदा है जैसे इसके अपन स्कल के बीच में सेंटर पोर्शन पे अपन वाइब्रेट करते हैं ट्यूनिंग फॉर्क को, यहाँ पे मतलब सिर पे, यहाँ पे जो होता है फॉरहेड पे। तो चेक, यहाँ पे अपन फॉरहेड पे देखो वाइब्रेटिंग फॉर्क को वर्टेक्स, वाइब्रेटिंग फॉर्क को वर्टेक्स फॉरहेड पे रखते हैं, यहाँ पे फॉरहेड पे रखते हैं। अब अपन क्वेश्चन पूछते हैं बंदे से, पर्सन से, पेशेंट से, कि तुम्हें साउंड किस और ज़्यादा सुनाई दे रहा है, किस और ज़्यादा सुनाई दे रहा है, ये क्वेश्चन पूछेंगे। अगर वो बंदा नॉर्मल होगा तो उसको दोनों ओर इक्वल साउंड सुनाई देगा। इस और जितना लेफ्ट साइड जितना साउंड सुनाई दे रहा है उतना ही राइट साइड साउंड सुनाई देगा, यानी वो नॉर्मल है, यानी इक्वल सुनाई दे रहा है, ठीक है, यानी नॉर्मल है। पर अगर उसको लेफ्ट साइड ज़्यादा साउंड सुनाई दे रहा है, यानी लेटरलाइजेशन लेफ्ट साइड है, इसका मतलब क्या है? यानी लेटरलाइजेशन लेफ्ट साइड है, इसका मतलब क्या है कि देखिए गाइस, इसका मतलब ये है कि ये जो वेबर टेस्ट होता है ये बोन कंडक्शन को चेक करता है ना, क्योंकि अपन ने यहाँ पे स्कल में लगाई है, ये यहाँ पे ऐसे है, यहाँ पे ऐसे है, तो ये डायरेक्ट ऐसे जा रहा है, तो ये बोन कंडक्शन को चेक कर रहा है। और अगर साउंड लेटरल साइड में, साउंड अगर लेफ्ट साइड में ज़्यादा सुनाई दे रहा है, इसका मतलब ये हो सकता है कि अफेक्टेड एरिया में लेटरलाइज होता है, क्योंकि CHL के कारण तो फिर इसका मतलब है कि लेफ्ट साइड CHL है। लेफ्ट साइड CHL क्यों है? क्योंकि गाइस CHL के कारण देखिए ये ट्यूनिंग फॉर्क है, अगर ये इस साइड लेटरलाइज हो रहा है साउंड, इसका मतलब ये है कि इस साइड ज़्यादा साउंड सुनाई दे रहा है। ज़्यादा साउंड क्यों सुनाई देगा इस साइड? एक केस में सुनाई दे सकता है कि अगर अब यहाँ पे CHL है, मतलब यहाँ का मिडल ईयर के अंदर फ्लूइड भरा है, मिडल ईयर के अंदर कोई डिफॉर्मिटी हो गई है, तो मतलब एयर कंडक्शन तो इन्वॉल्व नहीं है, तो मतलब यहाँ से तो हवा जा नहीं रही है, तो सारा साउंड यहीं पे रुक गया है। तो इसका मतलब अफेक्टेड एरिया में ईयर में लेटरलाइज होता है, क्योंकि CHL के कारण बैकग्राउंड नॉइज़ कम होता है। यहाँ पे CHL है तो इधर जा नहीं पा रहा ना, साउंड पूरा यहीं पे ही आ रहा है, तो इसलिए CHL जिधर होगा उधर लेटरलाइजेशन होगा, उधर साउंड ज़्यादा सुनाई देगा वेबर के अंदर, ठीक है। और नॉर्मल केस में तो दोनों तरफ सेम सुनाई दे रहे हैं। अगर CHL है तो उस साइड ज़्यादा सुनाई देगा, उस साइड ज़्यादा क्यों सुनाई दे रहा है? क्योंकि वहाँ पे मिडल ईयर में ब्लॉकेज है, तो साउंड जो होगा वो पूरा यहीं पे ही रेस्ट्रिक्ट हो गया है, तो इधर ज़्यादा साउंड सुनाई दे रहा है CHL के अंदर, ठीक है। और SNHL में क्या होगा? अगर SNHL है तो केस में साउंड अपोजिट नॉर्मल ईयर में ज़्यादा लेटरलाइज होता है। मतलब अगर SNHL है तो SNHL ये जो वेबर टेस्ट होता है वो क्या कर रहा है? वेबर टेस्ट क्या कर रहा है? बोन कंडक्शन को देख रहा है, ये अपन को पता है। SNHL है तो यहाँ पे बोन कंडक्शन नहीं हो रहा है, तो इस साइड तो होगा नहीं, तो इस साइड ही ज़्यादा सुनाई देगा, ठीक है। और अगर CHL है तो भी इस साइड ही ज़्यादा सुनाई देगा, समझ आया? CHL है तो भी इस साइड ही ज़्यादा सुनाई देगा, क्यों? क्योंकि इसके अंदर फिर वो बैकग्राउंड नॉइज़ कम होता है, इसलिए। तो गाइज ये अपन को ये था अपना रेंस और वेबर टेस्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है। अभी मैं वापस बता देती हूँ रेंस टेस्ट के अंदर क्या हो रहा था। रेंस टेस्ट के अंदर अपन को पता है यूजुअली AC इज़ ग्रेटर देन BC मैस्टोइड बोन के पास वाइब्रेट करने से अपन देख पा रहे हैं, और है ना AC अपन ईयर कैनाल के पास वाइब्रेट करने से देख पा रहे हैं। नॉर्मली AC इज़ ग्रेटर देन BC, बट CHL के अंदर BC इज़ ग्रेटर देन AC, एंड SNHL के अंदर AC इज़ ग्रेटर देन BC अगेन। तो इसमें अपन CHL और SNHL में डिफ्रेंशिएट नहीं, मतलब नॉर्मल और SNHL में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे इस वाले केस में। इस वाले केस से अपन सिर्फ CHL पता लगा पा रहे हैं अगर BC ज़्यादा है तो। और इस वाले केस से वेबर में अपन क्या कर रहे हैं, नॉर्मल के अंदर क्या हो रहा है, दोनों तरफ इक्वल लेटरलाइज हो रहा है। बट अगर CHL है तो वो किसकी तरफ जाएगा? जिधर CHL है उधर लेटरलाइज हो रहा है साउंड। क्यों? क्योंकि वहाँ पे वो साउंड उसी एरिया तक रेस्ट्रिक्ट हो गया है, वो आगे बैकग्राउंड नॉइज़ कम होता है, वो ऐसे, क्योंकि मिडल ईयर में इन्फ्लेमेशन है, मिडल ईयर में
फ्लूइड भरा है, पस भरा है, तो वो बाहर नहीं निकल पा रहा है ना, तो उधर की साइड ही ज़्यादा सुनाई देगा। और एसएनएचएल में जो कान इन्फेक्टेड है उसके अपोजिट साइड यानी नॉर्मल ईयर की तरफ ज़्यादा सुनाई देगा, क्योंकि एसएनएचएल तो बोन कंडक्शन के कारण होता है ना, मतलब कॉक्लिया इन्वॉल्व है यहाँ पे, तो वही बोन कंडक्शन ही नहीं हो रहा है, तो दूसरी ओर तो हो रहा है ना, तो दूसरी ओर सुनाई देगा। ठीक है।